3.5 दिन पहले मेरा ब्रेकअप हो गया। फिर शाम को महफिल जमी यारों की, 4 यार बैठे, तो क्या हुआ, पीने के बाद कुछ निकला। बेवफाई तो यार इनके खून में होता है, बेवफाई तो यार इनके खून में होता है, यहाँ हर कोई अपनी अपनी धुन में होता है। चलो छोड़ो बातें, तुम बस मुझको शराब पिलाओ यारो, क्योंकि शराबी को शराब पिलाना पुण्य होता है। वीरू भाई का नजर है कि देकर दिल मोहब्बत में बहुत पछताए हैं, अपने होशों हवास तक उड़ाए हैं। देकर दिल मोहब्बत में बहुत पछताए हैं, अपने होशों हवास तक उड़ाए हैं। इकलौते तुम ही नहीं बेवकूफ जनाब, इकलौते तुम ही नहीं बेवकूफ जनाब, रिचार्ज तो हमने भी बहुतों के करवाए हैं। गलत फहमी का घूट मैं अपने अंदर डाल लूँ, गलत फहमी का घूट मैं अपने अंदर डाल लूँ, अपने हाथों की लकीरों पर उसका नाम उतार लूँ। मेरी महबूब को उस रकीब से इतना प्यार है दोस्त, मेरे महबूब को उस रकीब से इतना प्यार है दोस्त, मन करता है उस रकीब के नाम का एक कुत्ता पाल लूँ। यहाँ पर 4 लड़के बैठी हैं, इन पर नज़र है कि खूबसूरती से नजरें चुरा मैं निकल जाता हूँ, खूबसूरती से नजरें चुरा मैं निकल जाता हूँ, संगमरमर पर जैसे फिसल जाता हूँ, वैसे तो बड़ा सख्त लौंडा हूँ मैं यार, वैसे तो बड़ा सख्त लौंडा हूँ मैं यार, पर इन जैसों को देख मैं पिघल जाता हूँ। अब जो है, अब सीरियस है थोड़ा, जब औलाद अपने माँ बाप को छोड़कर दूसरे शहर में रहने लगती है तो उस माँ बाप पे क्या बीतती है, ये थोड़ा लिखने की कोशिश की, 2-3 मिनट की कहानी है बस। एक मजबूर बाप खत लिख रहा है अपने बच्चे का जब जन्म हुआ था और अब तक की कहानी लिख रहा है। ध्यान से सुनिएगा, एक एक लाइन एक दूसरे से कनेक्टेड है और जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे मैसेज बढ़ता जाएगा। पहली बार कोशिश किया, थोड़ा ध्यान देना कि कुछ साल पहले, पिताजी कह रहे हैं, कुछ साल पहले घर हमारे खुशियों का पिटारा आया था, राजकुमार सा वो चमकता सितारा आया था। कुछ साल पहले घर हमारे खुशियों का पिटारा आया था, राजकुमार सा वो चमकता सितारा आया था। वो दिन किसी दिवाली से कम नहीं था यारो, सब कह रहे थे हमारे बुढ़ापे का ये सहारा आया था। जो भी होता जुबान से वो बोल देता था, जब भी मुस्कुराता फिजा में शहद घोल देता था। फिर समय के साथ फिर वो स्कूल पढ़ने चला गया, थोड़ा तो पहले से ही था, थोड़ा और होशियार होने चला गया। फिर वक्त ने ली करवट और कॉलेज जाने की बारी आई थी, फिर वक्त ने ली करवट और कॉलेज जाने की बारी आई थी। घर से दूर रहने की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आई थी, उसके फ्यूचर के लिए उससे दूर हमें होना पड़ रहा था, उसके फ्यूचर के लिए उससे दूर हमें होना पड़ रहा था। कुछ साल उससे दूर रहकर उसे खोना पड़ रहा था। अपनी तबीयत फिर हमने कुछ इस तरह से संभाली, अपनी तबीयत फिर हमने कुछ इस तरह से संभाली, उसकी याद में कई साल हमने अकेले हैं निकाली। उसकी याद में फिर हमने कई साल हैं निकाली। कॉलेज के बाद नौकरी लगी और वो पैसे कमाने लगा, कॉलेज के बाद नौकरी लगी और वो पैसे कमाने लगा। दूजे शहर में रहकर कुछ पैसे हमें भिजवाने लगा। रात का साथ छोड़ चांद भोर की ओर चला गया, रात का साथ छोड़ चांद भोर की ओर चला गया। हमारा बेटा कल तक था पास पर आज कोसों दूर चला गया। हमारा
हमारा बेटा कल तक था पास, पर आज कोसों दूर चला गया। परवरिश पर हमारी कोसों उंगलियां उठ रही थीं, पर सच पूछो तो यह हवा मुझे कहीं और की लग रही थी। परवरिश पर हमारी कोसों उंगलियां उठ रही थीं, सच पूछो तो हवा कहीं और की लग रही थी। जिस दिन बेटा हमने बाहर पढ़ने के लिए भेजा था, एक लेवल और समझदार होने के लिए भेजा था, सोचा कुछ साल दूर रहकर पास रहेंगे ज़िंदगी भर, नहीं खबर थी ज़िंदगी को हमने खोने के लिए भेजा था। सोचा कुछ साल दूर रहकर पास रहेंगे ज़िंदगी भर, नहीं खबर थी ज़िंदगी को हमने खोने के लिए भेजा था। जिसका हाथ पकड़ हमने चलना सिखाया था, अपने और पराये में अंतर करना सिखाया था, वो बेगानों की दुनिया में सपना ढूंढ रहा है, अपनों को छोड़ पागल वो अपना ढूंढ रहा है। एक मिनट। वो बेगानों की दुनिया में सपना ढूंढ रहा है, अपनों को छोड़ पागल वो अपना ढूंढ रहा है। माना माना कि काम ज़्यादा है तेरे पास, पर साल में एक आध तो ब्रेक लिया कर। तेरे केवल चेक भेजने से काम नहीं चलता बेटा, तेरे माँ बाप किस हाल में है कभी ये भी चेक किया कर। इतने साल निकाले हैं अकेले, आगे भी कई साल निकाल लेंगे, एक दूजे को लड़खड़ाते हुए संभाल लेंगे। जाखरी है एक पिता का आशीर्वाद देखना सब कुछ हो जाने के बाद भी। इतने साल निकाले हैं अकेले, आगे भी कई साल निकाल लेंगे, एक दूजे को लड़खड़ाते हुए संभाल लेंगे। बस ये प्रार्थना है मेरी ईश्वर से कि तुझे कभी दुखों की बरसात ना मिले, खुशियों के समंदर में झूमता रहे तू, बस औलाद तुझे तेरे जैसी ना मिले। धन्यवाद।